हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल नाइट एडवेंचर में। तो दोस्तों आज मैं आपको एक और नई हीरो की स्टोरी सुनाने जा रहा हूं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आपको ये कहानी कैसी लगी। तो दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी कहानी बताने जा रहा हूँ, वो इससे जरा हटके है। तो दोस्तों एक रात में अपने गाँव मेरे मित्र अवधेश के साथ अंधेरी रात में खेत के रास्ते बस स्टैंड की तरफ जा रहा था। तो मेरे मित्र ने कहा, दोस्त थोड़ा जल्दी चलो, इस खेत के अगले 2 खेतों तक थोड़ी समस्या है। तो मैंने पूछा क्या बात है, तो उसने बार बार बात को टाल दिया, लेकिन मेरे ज्यादा दबाव डालने पर उसने पूरा किस्सा सुनाया कि वह बहुत साल पहले अपने गांव से रात को इन्हीं खेतों से एक आदमी गुजर रहा था। रास्ते में वो पेशाब करने के लिए एक पेड़ के नीचे रुक गया। उसके बाद वो जैसे थोड़ा चला, उसको किसी बच्चे के रोने की आवाज आई। तो उसने सोचा रात को पहरा देने वाले का बच्चा होगा, लेकिन तब भी याद आया कि ये खेत तो रामसर काका का है, जो 3 साल पहले यहाँ फांसी लगाकर मर गया। वह आदमी सहम हुए कदमों से आगे बढ़ता रहा और उसके दिमाग में उन लोगों की बात याद आई कि इस खेत से गुजरते वक्त रात को कभी पीछे मत मुड़ना, कोई कितना भी बोले मत सुनना। यह सब बातें दिमाग में सोचने से उस आदमी की हालत बहुत बुरी हो गई और सोचने लगा कि उसने यहाँ आने से पहले ये सब क्यों नहीं सोचा। वो जैसे जैसे आगे बढ़ता वैसे वैसे बच्चे की आवाज और तेज होती जाती और ऐसा लग रहा था जैसे वो उसके साथ ही चल रहा हो। तभी अचानक उसने देखा कि एक पेड़ से बंधे झूले से बच्चा लौटा रहा था। तो वह डर से डरते उसने आवाज लगाई कि ये बच्चा किसका है, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं आई। तो डर के मारे आगे बढ़ गया, लेकिन बच्चे की किलकारी सुनकर उससे रहा नहीं गया और उसने पीछे मुड़कर देख लिया। तो उसने देखा वो बच्चा झूले में उसके पीछे पड़ा था। रहम के मारे उसने बच्चे को गोद में उठाकर भागने लगा और वह फिर थोड़ी देर बाद वो बच्चा उससे भारी लगने लगा और देखकर चौंक गया कि उसके पैर लंबे होकर जमीन के छूने वाले थे। उसने घबराकर बच्चे को गोद से गिरा दिया। जैसे ही वो बच्चा गोद से गिरा तो बच्चा बड़े आदमी की तरह जोर से हंसकर बोला, तू आज तो बच गया, अगर मेरे पैर जमीन छू लेते तो तुझे आज यहाँ कोई नहीं बचा सकता, तेरी मौत तय थी। ये कहते ही वो बच्चा गायब हो गया और वो इंसान गिरते पड़ते घर तक पहुंचा और घर पहुंचते ही बेहोश हो गया। जब उसे होश आया तो उसने गांव वालों को ये सारी कहानी सुनाई। जैसे ही मैंने ये किस्सा सुना तो घबराहट के मारे बिना पीछे मुड़े ऐसे जोर से भागा और कभी उसे प्रेत बाधित खेत से रात को नहीं गुजरा।